ପିଲାମାନେ ଏହି ଶିକ୍ଷା ସଂଘ କାର୍ଯ୍ୟକ୍ରମକୁ ପୁଣି ଥରେ ସ୍ୱାଗତ ଜଣାଇ ଆଜି ଆରମ୍ଭ କରିବା ସେହି ସମ୍ଭାବ୍ୟତା ପ୍ରୋବାବିଲିଟି ବିଷୟଟା। ତାହେଲେ ଆମେ ପୂର୍ବ କ୍ଲାସରେ ପଢ଼ିଥିଲେ ଯେ ସେଟ୍ ତତ୍ତ୍ୱ ଉପରେ କେମିତି ସମ୍ଭାବ୍ୟତା ଆଧାର କରି କେମିତି ଆମେ କରିଥିଲେ ଜାଣିଥିଲେ। ଆଜି ଆମେ ଆଉ ଟିକେ ପଢ଼ିବା ଯେ ସମ୍ଭାବ୍ୟତାରେ କେତେ ଗୁଡ଼ିଏ ଧର୍ମ ଅଛି, ତାହେଲେ ସେ ଧର୍ମ ଗୁଡ଼ିକ ବିଷୟରେ ବର୍ତ୍ତମାନ ଆମେ ଆଲୋଚନା କରିବା। ତାହେଲେ ପ୍ରଥମ ଧର୍ମ ହେଲା ଫାଇ, ହେଉଛି ଗୋଟେ ଅନିଶ୍ଚିତ ଘଟଣା। ଫାଇ ହେଲା ଏକ ଅନିଶ୍ଚିତ ଘଟଣା। ବା ତାକୁ ଆମେ କହିବା ଇମ୍ପସିବୁଲ ଇଭେଣ୍ଟ। ତାହେଲେ ଯଦି ଏଇଟା ଅନିଶ୍ଚିତ ଘଟଣା ହେଲା ତାହେଲେ ପି ଫାଇ ଇଜିକଲରେ ଏଇଟା ଜିରୋ ଆସିବ। ପି ଫାଇ ଇଜିକଲ କଣ ଥିବ? ଜିରୋ। ଅନିଶ୍ଚିତ ଘଟଣା ମାନେ ସେଥିରେ କୌଣସି ଉପାଦାନ ନାହିଁ। ତାହେଲେ ଯଦି ଉପାଦାନ ନାହିଁ ତାହେଲେ ତାର ଉପାଦାନ ସଂଖ୍ୟା ଶୂନ। ତେଣୁ ଶୂନ ବାଇ ସାମ୍ପଲ ସ୍ପେସର ଉପାଦାନ ସଂଖ୍ୟା ଯାହା ଦେଇଥିବ ତାର ମୂଲ୍ୟ ଶୂନ ଆସିବ। ତେଣୁ ପି ଫାଇ ଇଜିକଲ ଟୁ ଜିରୋ। କିନ୍ତୁ ଏସ୍ଟା ଏକ ନିଶ୍ଚିତ ଘଟଣା। ଏସ୍ ଯୋଉଟା ତମର ସାମ୍ପଲ ସ୍ପେସ ନିଶ୍ଚିତ ଘଟଣା। ତାହେଲେ ଆର ସମ୍ଭାବ୍ୟତା ପି ଏସ୍ ଇଜିକଲ ଟୁ କଣ ହବ ନା ଏସ୍ ମଡ ବାଇ ଏସ୍ ମଡ ଇଜିକଲ ଟୁ ୱାନ୍ ଆସିବ। ତାହେଲେ ଏଇଠି ଟିକେ ଲକ୍ଷ୍ୟ କର, ପି ଫାଇ ହେଲା ଜିରୋ, ପି ଏସ୍ ହେଲା ୱାନ୍। ଇ ଯେକୌଣସି ଗୋଟା ଘଟଣା ଯୋଉଟାକି ସବସେଟ୍ ଅଫ୍ ଏସ୍, ତାହେଲେ ଆର ସମ୍ଭାବ୍ୟତା ପିଇ ପ୍ରୋବାବିଲିଟି ଅଫ୍ ଇ ବା ସେଇ ଘଟଣାଟିର ସମ୍ଭାବ୍ୟତା କେତେ ହବ ନା ଲେସ୍ ଦାନ୍ ଅର୍ ଇକ୍ୱାଲ ଟୁ ୱାନ୍ ହୋଇପାରେ, ଗ୍ରେଟର ଦାନ୍ ଅର୍ ଇକ୍ୱାଲ ଟୁ ଜିରୋ ହୋଇପାରେ। ତାହେଲେ ପିଇ ଗୋଟେ ଘଟଣାର ସମ୍ଭାବ୍ୟତା ସବୁବେଳେ ଜିରୋ ୱାନ୍ ଭିତରେ ରହିବ, କିମ୍ବା ଜିରୋ ହେଇପାରେ କିମ୍ବା ୱାନ୍ ବି ହେଇପାରେ। ତେଣୁ ସମ୍ଭାବ୍ୟତା ସବୁବେଳେ ଜିରୋ ୱାନ୍ ଭିତରେ ଆସିବ। ଇଏ ହେଲା ପ୍ରଥମ ଧର୍ମ। ଦ୍ୱିତୀୟ ଧର୍ମଟା ହେଉଛି ସେକେଣ୍ଡ ପ୍ରପର୍ଟି ହେଲା କ'ଣ ନା, ଆମେ ଯେଉଁଟା ପଢ଼ିଥିଲୁ ପୂର୍ବ କ୍ଲାସରେ ପରିପୂରକ ଘଟଣା। ମନେକର ଇ ହେଲା ଗୋଟା ଘଟଣା, ଇର ପରିପୂରକ ଘଟଣା କ'ଣ ହବ? ପରିପୂରକ ଘଟଣା ଆମେ ଦଉଥିଲେ ଇ ଡ୍ୟାସ୍ କିମ୍ବା ଇ ବାର୍, ଇ ଡ୍ୟାସ୍ କିମ୍ବା ଇ ବାର୍ ନେଉଥିଲେ। ଯେତେବେଳେ ଇ ଆଉ ଇ ଡ୍ୟାସ୍ ପ୍ରତ୍ୟେକ ଏସ୍ ର ସବସେଟ୍ ହେଇଥିବ, ଉପସେଟ୍ ହେଇଥିବ, ସେତେବେଳେ ଆମେ ଇ ଏବଂ ଇ ବାର୍ ଅଲୱେଜ୍ ସବସେଟ୍ ଅଫ୍ ଏସ୍, ଏସ୍ ର ସବସେଟ୍। ତେବେ ପିଇ ସେଇ ଘଟଣାଟିର ସମ୍ଭାବ୍ୟତା ପ୍ଲସ୍ ସେଇ ଘଟଣାଟିର ପରିପୂରକ ସେଇଟାର ସମ୍ଭାବ୍ୟତା, ଏ ଦୁଇଟାର ଯୋଗଫଳ ସବୁବେଳେ ୱାନ୍ ଆସିବ। ଏଇଟା ଗୋଟେ ଇମ୍ପୋର୍ଟାଣ୍ଟ କଥା, ସର୍ଟ କ୍ୱେଶ୍ଚିନ୍ ପଡ଼େ ପ୍ରାୟ ପିଇ ପ୍ଲସ୍ ପିଇ ବା ଇଜିକ୍ୱାଲ ଟୁ ୱାନ୍, ଯୋଉଟା ପୂର୍ବ କ୍ଲାସରେ ମଧ୍ୟ କୁହାହେଇଥିଲା। ତାହେଲେ ପି ଇଜିକ୍ୱାଲ ଟୁ କଣ ହବ? ୱାନ୍ ମାଇନସ୍ ପିଇ ବାର୍, ବା ପିଇ ବାର୍ କଣ ହବ? ୱାନ୍ ମାଇନସ୍ ପିଇ ହେଇଯିବ। ଇଏ ହେଲା ଦ୍ୱିତୀୟ ଘଟଣା। ଯେତେବେଳେ ଇ ଆଉ ଇ ବାର୍ ହେଉଛନ୍ତି ପରସ୍ପର ପରିପୂରକ ଘଟଣା, ଦୁଇଟାଙ୍କ ଘଟଣା ମିଶିଗଲେ ସାମ୍ପଲ ସ୍ପେସ୍ ହବ, କୁହାହେଇଥିଲା ଏଇଟା ପରିପୂରକ ଘଟଣା ବିଷୟରେ। ଥାର୍ଡ ଧର୍ମ ହେଉଛି କଣ? ଯଦି ଇ ୱାନ୍ ଇ ଟୁ, ଇ ୱାନ୍ ଇ ଟୁ ଦୁଇଟି ଘଟଣା ଯେତେବେଳେ କି ଏ ଦୁଇଟା ଯାକ ଘଟଣା ସବସେଟ୍ ଅଫ୍ ଏସ୍, ଏସ୍ ସାମ୍ପଲ ସ୍ପେସର ଉପସେଟ୍, ସେତେବେଳେ ଇ ୱାନ୍ ୟୁନିୟନ୍ ଇ ଟୁ ଇଏ ମଧ୍ୟ ସବସେଟ୍ ଅଫ୍ ଏସ୍ ହବ। ଯଦି ଇ ୱାନ୍ ସବସେଟ୍ ଅଫ୍ ଏସ୍ ଇ ଟୁ ସବସେଟ୍ ଅଫ୍ ଏସ୍ ହୁଏ, ତାହେଲେ ଇ ୱାନ୍ ୟୁନିୟନ୍ ଇ ଟୁ ଇଏ ମଧ୍ୟ ଏସ୍ ର ସବସେଟ୍ ହବ, ସବସେଟ୍ ଅଫ୍ ଏସ୍ ହବ। ତାହେଲେ ଏ ଯୋଉ ଇ ୱାନ୍ ଆଉ ଇ ଟୁ ର ସଂଯୋଗ ସେଟା ଯଦି ଏସ୍ ର ସବସେଟ୍ ଆସିଲା ତାହେଲେ ଆର ସମ୍ଭାବ୍ୟତା କଣ ହବ? ତମେ ନବମରେ ପଢ଼ିଥିଲ ଯେ ଇ ୱାନ୍ ୟୁନିୟନ୍ ଇ ଟୁ ର ମର୍ ଇଜିକ୍ୱାଲ ଟୁ ପଢ଼ିଥିଲ ଇ ୱାନ୍ ମର୍ ପ୍ଲସ୍ ଇ ଟୁ ମର୍ ମାଇନସ୍ ଇ ୱାନ୍ ଇଣ୍ଟରସେକ୍ସନ୍ ଇ ଟୁ ର ମର୍। ଏଇଟା ନବମରେ ପଢ଼ିଛ। ଯେତେବେଳେ ତମର ଇ ୱାନ୍ ଇ ଟୁ ଦୁଇଟା ଅଣଛେଦି ସେଟ୍ ହେଇଥିବେ ବା ଇ ୱାନ୍ ଇଣ୍ଟରସେକ୍ସନ୍ ଇ ଟୁ ନଟ୍ ଇକ୍ୱାଲ ଟୁ ଫାଇ ହେଇଥିବ, ତାହେଲେ ଅଣଛେଦି ସେଟ୍ ହେଇଥିବ, ସେତେବେଳେ ଆମେ ଜାଣିଥିଲେ ଯେ ଇ ୱାନ୍ ୟୁନିୟନ୍ ଇ ଟୁ ର ମର୍
is equal to E11 plus E21 minus E1 intersection E2 the model. तेरे आमे ए तरह संभाव्यता बाहर करना कहाँ है P E1 एक ऑप्शनल P E1 union E2 आर संभाव्यता कौन तुम्हें जान तो जहाँ संभाव्यता बाहर हो सही तरह उपादान संख्या बाय सैंपल स्पेस का उपादान संख्या ताले इधर को हमें कर पड़ेगा E1 union E2 नंबर बाय S मॉड कर पड़ेगा किंतु यही तरह मूल्य आपको एक ही तो है ए मूल्य का ए मूल्य का एक और सेलर ताले इधर हम जो E1 मॉड प्लस E2 मॉड माइनस E1 इंटरसेक्शन E2 नंबर बाय S मॉड ताले इधर हमने जो हमें अलग किया करेगा ताले E1 मॉड बाय S मॉड प्लस E2 मॉड बाय S मॉड माइनस E1 इंटरसेक्शन E2 नंबर बाय S मॉड ये तीन पिले बुझ पाला एकता बाय एक अच्छा ताले इधर हमें सेपरेट कर देंगे E1 मॉड बाय S मॉड प्लस E2 मॉड बाय S मॉड माइनस E1 इंटरसेक्शन E2 नंबर बाय S मॉड किंतु हमें एक तरह को कौन लिख पाएंगे P E1 एक तरह का बजाने से एक तरह E1 तरह संभाव्यता प्लस एक तरह जो E2 तरह संभाव्यता एक तरह जो माइनस P E1 इंटरसेक्शन E2 ताले एक और एक फॉर्मूला देंगे ना तो पहले जब P E1 यूनियन E2 इजिकल कौन है चला ना P E1 प्लस P E2 माइनस P E1 इंटरसेक्शन E2 एक फॉर्मूला क्या को बहुत बड़े मॉडलर्स को इधर पे इंपोर्टेंट फॉर्मूला तब हमें E1 E2 जब भी दूंती सेट होंगी बाद दूंती घटना होंगी जो दिखा घटना की ये सब सबसेट आउ दिखा ऑल ऑफ सेट ही सेट ही दिखे तब हमें ताकि ना इंटरसेक्शन का नॉट इक्वल टू फाइव ही दिखो सेट वाले सही दिखा सेट का संजोग सेट का संभाव्यता है कि वो कौन ना P E1 plus P E2 minus P E1 intersection E2 जितने बड़े एक क्या E1 intersection E2 not equal to 5 जब भी से का 5 निकला जब भी से का 5 निकलो को क्या 5 होगा जब भी हम लोग जब भी E1 intersection E2 is equal to 5 here. तान E1 E2 देखा परस्पर बहुत बुद्ध और चढ़ाई जाएंगे तान संबंध साधारण उपादान में किसी नाम तो तान इंटरसेक्शन कौन है जो 5 है जो सेट है वाले P E1 union E2 is equal to है जो P E1 plus P E2 इतिहास में क्या नहीं था 5 है जो तो 5 है ले सेट है 0 है जो तो जत्ते बड़े दीटा परस्पर बहुभुत घटना है जीवो ताले से दीटा घटना रो संचोग सेट पा तक ई1 ना ई2 ना यूनियन ना संभव जता है जीवो पी ई1 प्लस पी ई2 ताल पिले बुझी वालो ए सूत्र ऊपर है बा ए ता को आधार करे हमे वर्तन के तक उदाहरण कर ताले के लक्ष्य कर पिले एटे गोटे उदाहरण अच्छे गोटे लुडु गोटे को गणाइले फल के एक जुग्म संख्या किंबा एक अजुग्म संख्या आसवार संभाव्यता निर्भर ताले गोटे लुडु गोटे को गणाइले फल के जुग्म संख्या किंबा अजुग्म संख्या ताले आगे आप बाहर करवा सैंपल स्पेस एटा कौन ना लुडु गोटे को थरे गणा दैछि ताले सैंपल स्पेस कौन हो से कथा तमे भलो भाबे जानछो कोन आसबो 1 2 3 4 5 6 एक है ना तारा सैंपल स्पेस ताले एस मोड कौन है जो कितने का ऊपर ना लगता है छोटा है एस मोड है लगता है ताप ने इसे दी था ऊपर ना कौन मैं अपना जुग्म संख्या अपना अजुग्म संख्या ताले ई वन लोग का जुग्म संख्या ई वन है ना अपना घटना जो है जुग्म संख्या ताले जुग्म संख्या की घटना ई वन इजिकल टू जुग्म संख्या एक है जो किया ना ई वन किया क्या जुग्म संख्या किए 2400 2400
एतिक आसला ताले ई वन मोड केते हिबो तार उपादान संख्या केते आसला 3 आसला तापर घटना ई 2 घटना ई 2 कोन हबो ना अधिकम संख्या अधिकम संख्या ताले ई 2 रे के आसला अधिकम संख्या के 1 3 5 ताले ई 2 मोड केते हिबो 3 ताले तिपले बुझलो एटा हला सफल स्पेस एटा हला गोटे घटना ई वन जोटा युग्म संख्या 3 4 6 ओ सॉरी 2 2 4 6 आ गोटा आसला इके अधिकम संख्या घटना ई 2 एटा आसो 1 बोली 5 ताले बर्तमान से कहूछि जे एको युग्म संख्या किंबा अधिकम संख्या ताले युग्म संख्या युग्म बा अधिकम संख्या बा अधिकम संख्या कौन से नाम हो ना ई वन यूनियन ई टू आसो ई वन यूनियन ई टू आसो ताले एही जाना संभाव्यता में बात करबा ताले एक गोटे कथा लक्ष्य करो जे ई जो दीटा घटना है जे ये दीटा परस्पर बहिर्भूत घटना एतरे किछ साधारण अछि कि कोन अछि ये दीटा ताले जे परस्पर बहिर्भूत घटना आमे द्वितीय सूत्र टा अप्लाई करबा कोन ना पी ई वन यूनियन ई टू इज इक्वल टू पी ई वन प्लस पी ई टू कहना जेतु परस्पर बहिर्भूत घटना ई वन इंटरसेक्शन ई टू इज इक्वल टू 5 है जीवो चलो ये ले आसीबो एबे मूल्य बसे दबा ताले पी ई वन हला कोन ना ई वन मोर बाय एस मोर प्लस पी ई टू कहले ई टू मोर बाय एस मोर ताले ई वन आसला केते अपन 3 बाय एस मोर हला 6 प्लस ई टू आसला 3 बाय 6 3 by 6 plus 3 by 6 6 by 6 which is equal to 1 ताले पिले बुझी गलो एक युग्म संख्या कि बा एक अधिकम संख्या आसार संभाव्यता केते आ पाइले 1 पाइले ताले आकु भलो बुझी जाइतिबो तबे अन्य उदाहरण का तमे एई भल ठीक ढंग रे कर पाइयो केमिति ना द्वितीयटा अछि गोटे लोटो पट्टु को गड़ाइले फल कि एक युग्म संख्या किबा फल ग्रेटर देन इक्वल टू 4 रे मान संभाव्यता निर्भर करे सेटा जेम निकले एटा ठीक सेमती करबा आगे सैंपल स्पेस लेखि दबो सैंपल स्पेस हला 1 2 3 4 5 6 ताले एस मोर केते हे जीवो 6 हे जीवो ताले घटना ई 1 हला कोन देखो मिले द्वितीय उदाहरण टा हला गोटे लुडो कपी को गड़ाई जे फल के एक युग्म संख्या किबा फल वेक्टर का इक्वल 4 रे मान संभाव्यता निर्भर करे ताले आगे हमको सैंपल स्पेस एस राखियो करबो एस हला 1 2 3 4 5 6 ताले एस मोर आसला 6 आसला तापर कहि फल एक युग्म संख्या ताले घटना ई 1 इज इक्वल टू 2 4 6 ताले ई 1 मोर आसला 3 ई 2 ई 2 हला कोन ना फल वेक्टर का इक्वल 4 या हमरा घटना ई 2 के आसला 4 5 6 ताले ई 2 मोर आसला 3 ताले एथि पिले ए जो दीटा घटना ई 1 ई 2 आसला ए दीटा परस्पर बहिर्भूत घटना नोटि ताले ई 1 इंटरसेक्शन ई 2 अपन केता आसीबो ना 4 6 आसीबो ताले तार मोर केता से उपादान संख्या 2 आसला ताले हम बाहर करबा की बा आछ एक युग्म संख्या किबा फल वेक्टर का इक्वल टू 4 आसला के संख्या ताले पी ई 1 यूनियन ई 2 इज इक्वल टू पी ई 1 प्लस पी ई 2 माइनस पी ई 1 इंटरसेक्शन ई 2 ताले पी ई 1 दा लेखा ई 1 मोड बाय एस मोर प्लस पी ई 2 दा लेखा ई 2 मोड बाय एस मोर माइनस एटा दा लेखा ई 1 इंटरसेक्शन ई 2 बाय एस मोर बे मूल्य बसे जाबा ई 1 दा गे 3 बसेले बाय एस मोर दा 6 प्लस ई 2 दा 3 बाय 6 माइनस एटा दा 2 बाय 6 ताले के सरल करले 4 बाय 6 आसीबो जोटा के हमर 2 बाय 3 ताले तुमे बुझ गलो फल एक युग्म संख्या किंबा फल ग्रेटर देन इक्वल टू 4 एकर संभाव्यता केते आसला 2 बाय 3 समस्त बुझ पाथियो बोले मोर आशा डिस्क्रिप्शन रे तमर पीडीएफ दिया छि लिंक दिया छि से पीडीएफ देखबो तार पर किछ क्वेश्चन मथो आछि